वाओ बच्चों, ये देखो डायनासोर। और देखो डायनासोर के ऊपर देखो छोटी छोटी कार भी लगा हुआ है। ओ नो, रेलगाड़ी। वाओ, ये देखो रेलगाड़ी भी चल रहा है। ट्रेन यहाँ पर कितना सुंदर है। ओ नो, पेड़ भी लगा हुआ है। ये देखो डायनासोर अपने घर पर आ गया। वाओ, हेलो मुन्ना, कैसे हो? गुड मॉर्निंग अंकल जी, मैं अच्छा हूँ। मेरा भी गुड मॉर्निंग अंकल जी। गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग बच्चों। ये देखो कितना सारा खिलौना है। वो ये देखो गाय माता। वाओ, ये देखो एलिफेंट। वाओ, जिराफ भी है। ये देखो ट्रैक्टर भी है। ओ नो, जेसीबी है। ओ नो, ट्रैक्टर भी है। वाओ, लॉइन भी है। और बच्चों ये देखो पुलिस कार। ओ नो, डॉगी भी है। वाओ, फ्रॉग भी है। वेरी नाइस। अंकल जी आपको जो खिलौने चाहिए वो आप ले लो। हाँ अंकल जी, ले लो आप जल्दी जल्दी। खरीद रहा हूँ मेरे प्यारे बच्चों, खरीद रहा हूँ। पहले देखने तो दो बच्चों। ये देखो डायनासोर अपने घर पर पहुँच गया। ये देखो कार भी लगा हुआ है इधर साइड में छोटा छोटा। वाओ, ओ नो, ये क्या है? डांसिंग कार लग रही है मुझे। इसी को खरीदूंगा। पहले मैं इसको ऑन करके चेक कर लेता हूँ चलती है कि नहीं। ये देखो ऑन कर दिया। ओ नो, डांसिंग कार तो डांस करने लगा। ये देखो ट्रेन की पटरियों में टक्कर मार रहा है। ये देखो ट्रेन में टक्कर मार रहा है डांसिंग कार। वाओ, कितना प्यारा डांसिंग कार है। ओ नो, इसने तो पेड़ गिरा दिया। पेड़ लगाया करो। अरे पेड़ फिर से गिर गया। पेड़ लगाया करो बच्चों, अच्छी बात होती है। ये देखो अब इसको मैं बंद कर देता हूँ। और इसको मैंने खरीद लिया। कहाँ है अपनी कलेक्टिंग बास्केट? ये रही, यहाँ पर रखूँगा। और कलेक्टिंग बास्केट को इधर लेके आऊँगा। ये लो, अब मैं क्या खरीदूँ? ओ नो, डॉल, कितना सुंदर डॉल है। वाओ, ब्यूटीफुल। चलो इसको ऑन करते हैं, देखते हैं डॉल क्या करता है। ओ नो, डॉल तो चलने लगा। वाओ, कहाँ पर जा रहा है प्यारा डॉल? ओ नो, डॉल तो डांस करने लगा। वाओ बच्चों, ये डॉल कितना प्यारा डांस करता है। वाओ, इसको तो जरूर खरीदना पड़ेगा। वेरी नाइस, ये तो बहुत ही सुंदर है। वाओ, चलो अभी इसको बंद करके रख देते हैं। यहाँ से होगा, नीचे से यहाँ पर। ये कर दिया मैंने बंद। और इसको भी खरीद के ये कलेक्टिंग बास्केट में कलेक्ट कर दिया। वाओ वाओ बच्चों, इतना प्यारा फ्रॉग। चलो इसको भी ऑन करते हैं। कहाँ से ऑन गया? ये रहा, यहाँ से ऑन। ये देखो फ्रॉग चलने लगा। वाओ, कितना प्यारा फ्रॉग है बच्चों। ये देखो। ओ नो, ये तो मुन्ना के पास जा रहा है। वाओ, चलो अभी इसको बंद करके रख देते हैं, वरना मुन्ना को खा जाएगा ये। यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर ये कलेक्ट कर दिया। वाओ, ब्यूटीफुल। और बच्चों ये देखो कितना प्यारा डॉगी है। वाओ, ये देखो इसके मुंह पे तो बॉल भी लगा हुआ है। चलो इसको ऑन करता हूँ मैं यहाँ से। ये देखो ऑन हो गया। वाओ बच्चों, ये देखो डॉगी। ओ नो, ये डॉगी तो डांस करने लगा। वाओ बच्चों, ये तो डांसिंग डॉगी निकला। वाओ, डांस करता है ये तो। देखो इसके ऊपर जो बॉल लगा है वो कैसे घूम रहा है। ओ नो, फिर से डांस करने लगा। ये डॉगी तो बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अमेजिंग है। चलो अभी इसको बंद करके मैं कलेक्ट कर देता हूँ। ये भी खरीद लिया हमने। ये देखो। ओ नो, पुलिस कार। पुलिस कार तो मुझे बहुत पसंद। ओ नो, हाथ लगाते ही चालू हो गई बच्चों। पुलिस कार तो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव है। ओ नो, ये क्या कर दिया? गेट खोल दिया। ओ नो, डांस करने लगी। वाह बच्चों, ये पुलिस कार तो ऑटोमेटिक चलती है। ये देखो कैसा डांस कर रही है पुलिस कार। वाह, ओ नो, मेरे साइड में आ रहा है। चलो उधर चल। चलो इसको बंद करके रख देते हैं। यहाँ से किया बंद। और ये लो बच्चों, पुलिस कार को भी कलेक्ट कर दिया। वाह बच्चों, ये देखो आरसी रिमोट कार। चलो इसको ऑन करते हैं। कहाँ से होगा ऑन? यहाँ से होगा। यहाँ से किया मैंने ऑन, अभी नहीं हुआ। ये देखो बच्चों, हो गया ऑन। ये देखो इसमें बल्ब जल रहा है। ये देखो रिमोट चलने भी लगा। ये देखो आगे गया। वाह, और ये पीछे। अबे क्या हो गया इसमें? ये तो रुक गया। ओ नो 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 नो, आ गया पीछे। आ गया आ गया आ गया आ गया। ओ नो, ये तो टक्कर मार दिया। चलो इसको भी खरीद लेते हैं। इसमें सेल डालेंगे तब चलेगा ये। चलो इसको भी खरीद लिया। अब क्या खरीदूं? ओ नो, कितना प्यारा डंपर है। वाओ, इसमें तो गाय भी है। इसको तो खरीदना पड़ेगा प्यारे बच्चों। चलो इसको भी खरीद लेते हैं। वाओ, वेरी नाइस, इसको खरीद लिया। अब क्या खरीदूं? ओ नो, टाइगर। वाओ, चलो टाइगर को भी खरीद लेते हैं। कितना प्यारा टाइगर है। टाइगर को भी खरीद लिया। अब क्या खरीदूं? ओ नो, एलिफेंट। ये देखो एलिफेंट। वाओ, चलो एलिफेंट को भी खरीद लेते हैं। ये देखो
देखो बच्चों एलिफेंट को भी खरीद लिया। वाह बच्चों मजा आ रहा है। अब क्या खरीदूं? ओ नो, कार, कितनी सुपर कार है, इसको खरीदेंगे। वाह कितनी अमेजिंग लग रही है। ओ नो नो, कितनी प्यारी है ये तो, इसको भी खरीद लिया। अब क्या खरीदूं मैं? ओ नो, ये क्या है? ओ नो, ये तो मेट्रो है जो कि चलती है, बहुत ही तेज है ये तो। चलो इसको मैं चालू करता हूँ, यहाँ से होगी ऑन। ये देखो मेट्रो चलने लगा। ओ नो, मेट्रो में कितनी लाइट भी लगी हुई है। वाह बच्चों कितनी प्यारी मेट्रो है ये। वाह किस प्रकार चल रही है। चलो बच्चों बैठो मेट्रो में, जल्दी जल्दी बैठो। चलो चलो अभी इसको बंद कर देते हैं, आप लोग तो बैठे नहीं। चलो यहाँ पर मैंने बंद करके ये देखो कलेक्टिंग बास्केट में कलेक्ट कर दिया। वाह ब्यूटीफुल। ओ नो, पुलिस कार को यहाँ से ऐसे करके ये देखो आगे जाने लगेगी। ये देखो चलने लगी। वाह इसको भी कलेक्ट कर लिया। वाह अब क्या लूँ? ओ नो, सीएनजी ऑटो, कितना प्यारा ऑटो है, मिनी ऑटो। चलो इसको भी खरीद लेता हूँ। ओ नो, ये देखो सीएनजी ऑटो, एरोप्लेन। ओ नो, डंपर में टकला बेबी बैठा हुआ है। वाह इसको तो लेना पड़ेगा टकला बेबी के लिए। ये लो, ये भी खरीद लिया। अब क्या खरीदूं मैं? ओ नो, ये क्या है? मेट्रो रेड कलर में। चलो कितनी प्यारी मेट्रो है, इसको भी कलेक्ट कर लेते हैं। ये देखो कलेक्ट कर लिया। ओ नो, ये देखो जेसीबी। वाह डबल खोचे वाली। ये देखो कितनी प्यारी है ये तो। चलो इसको भी कलेक्ट कर लिया। वाह अब क्या खरीदें? ओ नो, बाइक, कितनी प्यारी बाइक है। ये देखो राइडर भी बैठा है इसके ऊपर, ये तो बहुत तेज चलाता होगा। वाह चलो इसको भी कलेक्ट कर लिया। अब क्या खरीदें? ओ नो, जेसीबी, इसको नहीं खरीदेंगे, इसको रख देते हैं इधर। ये देखो बच्चों एलिफेंट, कितना एलिफेंट प्यारा है। ये देखो एंच के लाता हूँ मैं इसको। ये देखो चल भी लगा। ओ नो, पलट गया। ओ नो, इसको खड़ा करता हूँ। ये देखो फिर लेके चलता हूँ इसको मैं। ये देखो आ गया। वाह इसको भी कलेक्ट कर लिया। ये देखो कलेक्ट हो गया।